मैं आज ना आपके साथ एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाह रही हूँ। आज ब्यूटी टिप्स से हम लोग थोड़ा हटके, क्योंकि जब हमको सर्दी खांसी होती है तो हमारा चेहरा भी डल हो जाता है और हम नर्वस दिखते हैं और चेहरा भी खराब हो जाता है, नाक बहती है, मतलब खांसी आती है, रात भर सो नहीं पाते हैं तो चेहरा उतर जाता है। तो एक तरह से वो भी ब्यूटी हमारी चली जाती है। तो जिसको रात भर खांसी आती हो, 1 साल से बड़ा बच्चा उसको दे सकते हैं और बड़े, और फिर उसके बाद कोई भी एज को दे सकते हैं। तो उसमें लौंग चाहिए और शहद चाहिए। और इसमें आप अगर आपको रात को खांसी आ रही है, आप बिल्कुल भी आपको नींद नहीं आ रही है, आप सो ही नहीं पा रहे हो और कोई ऑप्शन भी नहीं आपके पास है, तो आप ये नुस्खे को आजमाएंगे, आपको 10 मिनट के बाद में खांसी भी खत्म हो जाएगी और सुकून से नींद आ जाएगी। तो छोटा अगर बच्चा 1 साल का है, 1 साल से बड़ा बच्चा है, 1 साल से ऊपर बच्चा है, तो आप 2 लौंग लेंगे। और अगर कोई बड़ा इंसान है तो आप छोटी लौंग 4 ले सकते हो और छोटी लौंग 4, और अगर बड़ी लौंग है तो 3 भी ले सकते हो। तो यहाँ पे मैं अपने लिए कर रही हूँ, मुझे बहुत खांसी हो रही है तो ये मैं लौंग ले रही हूँ। अब ये लौंग को या तो ऐसी चलनी होना चाहिए, छेद वाली स्टील की, या मैं इसमें भी, या इसमें, तो मैं इसमें इसको जलाने वाली हूँ। आप देखें, और इसकी राख सफेद नहीं होना चाहिए, ये काली ही रहना चाहिए, कड़क रहना चाहिए। अगर आपने पूरा सफेद कर दिया, पूरा उसको खत्म करा, तो कुछ काम का नहीं है। अब आप इसको देखिए, मैं इसको जला रही हूँ। अब ये जलने लगेगी, बिकॉज इसमें ये है ना, चलनी की तरह होल है, छेद है, तो ये अब इसमें से आग निकलेगी और ये फटाफट जल जाएगा। देखिए, लौंग में आग शुरू हो गई है। ये नुस्खा इतना अच्छा है, मेरा आजमाया हुआ है, काफी साल से मैं इसको आजमाया हुआ मेरा। और कितनी भी आपको खांसी हो, कितनी भी आपको खांसी हो, आपको बहुत जल्दी इससे रिलैक्स मिलता है, बहुत जल्दी। शहद असली हो तो बहुत अच्छी बात है, और वैसे भी लौंग है ना, एंटी फंगल वो है, एंटी बैक्टीरियल है। अब इसको बुझा देना है। अब इसको बुझा दिया है। देखिए, ये जल गई है, मैंने इसको बुझा दिया है। काली राख है, इसको इसमें डाला मैंने। अब इसको सफेद राख नहीं होने दिया, और इसमें फौरन इसको पूरा जलने नहीं दिया, इसके अंदर फौरन शहद डाल दिया। शहद डाल के ये पूरी बुझ गई। अब ये सफेद राख नहीं है, काली है। अब इसको अगर मैं अभी दबाती हूँ ना, तो ये कड़क रहेगी। देखिए, इसको मैं दबा रही हूँ तो ये पूरी कड़क है, एकदम कड़क। इसको ऐसे मैश कर दीजिए। और अगर 1 साल 2 साल का बच्चा है तो उसको चटा दें, चबा के भी खा लेगा तो चलेगा। और अगर बड़ा इंसान है तो डायरेक्ट पूरा मुंह में इसको पूरा एक डोज है, एक टाइम का। और रात को आप इसको खाएंगे, आपको फौरन नींद आएगी, आपकी खांसी भी चली जाएगी। और मेरा बहुत सालों का आजमाया हुआ है। थैंक यू सो मच।